You, Lord, we love you. We worship your name. You're the God of a healer. Come on, let's worship him. Let's glorify him. Let's lift his name. For he is worthy. He is worthy of all our praise. Yet it shake it on. We see what you can do, O God of wonder. Your power has no end. The things you've done before in greater measure, you will do again. We see what you can do, O God of wonder. The things you've done before, in greater measure, you can do again. 'Cause there's no prison wall you can break through, no mountain you can move. All things are possible. There's no broken body you can raise, no soul that you can save. All things are possible. The darkest night, you can light it up. You can light it up. God of revival, let hope arise. Death is overcome. You already won. A God of revival. God of revival. Oh yeah. Oh, you rose in victory, and now you're seated forever on the throne. So why should my heart fear? 'Cause you defeated. I will trust in you alone. There's no prison wall you can break through, no mountain you can move. All things are possible. Oh, there's no broken body you can break, oh, soul that you can break. All things are possible. The darkest night, you already won. A God of revival, God of revival, hey. Oh yes, oh, come awaken your people, come awaken your city. God of revival, pour it out, pour it out. Every stronghold will crumble, hear the chains hit the ground. A God of revival, pour it out, pour it out. Come awaken your people, come awaken your city. God of revival, pour it out, pour it out. Every stronghold will crumble, every chains hit the ground. The God of revival pouring out, pouring out. There's no prison wall you can break through,
No mountain you can move, all things are possible. There's no broken body you can raise, no soul that you can save, all things are possible. The darkest night, you can light it up. You can light it up. God of revival, let hope arise. Death is overcome. You already won. God of awaken, come awaken your people, come awaken your city. God of revival, pour it out, pour it out. Let the strongholds may tremble, hear the chains at the ground. Wall you can break through, no mountain you can move, all things are possible. There's no broken body you can raise, no soul that you can save, all things are possible. Yes, oh God. The darkest night, you can light it up. You can light it up. A God of revival, let hope arise. Death is overcome. You already won. A God of revival. Oh. Yes, you're the God of revival. You're the God of revival. Pouring out, pouring out. Pour out your glory, O Lord. Pour out your glory over your people, over your children. There is no prison wall you can break through. No mountain you can move. All things are possible. There is no broken body you can raise. Or soul that you can save. All things are possible. The one who made the blind to see is moving here in front of me, is moving here in front of me. The one who made the deaf to hear is silencing my every fear, is silencing my every fear. The one who made the blind to see is moving here in front of me, is moving here in front of me. The one who made the deaf to hear is silencing my every fear, is silencing my every fear. I believe in you, I believe in you. You're the God of miracles. Come on, say, I believe in you, Lord.
I believe in you. I believe in you. You're the God of miracles. The one who does impossible is reaching out to make me whole. Is reaching out to make me whole. The one who put death in its place. His life is flowing through my veins. His life is flowing through my veins. I believe in you. I believe in you, yeah. You're the God of miracles. I believe in you. I believe in you. You're the God of miracles. Oh, I believe, I believe, I believe, oh Lord. I believe in you. I believe in you. The God who was and is to come, the power of the risen one, power of the risen one, the God who brings death to life, you're God of miracles, oh yes, you're the God of miracles, oh yes, I believe. I believe in you, Lord. You're the God of miracles. Oh, I believe in you, Jesus. I believe in you, Jesus. You're the God of miracles. Oh, Jesus. Oh. We believe in you, Lord. We believe in you, Father. We believe in your word. Trust in you, Lord. We trust in your word, Lord. We believe in you. He's a God of revival. He's a God who heals. Believe in him right now. Say, Lord, I believe in you. You're the God of miracles. You're the God of miracles, Father. Father, we worship your name, we worship your name. Oh, we worship your name. Oh, we worship your name. We worship your name. You know, multiple times right through Psalms, right from Psalms 1 onwards, if you see in every chapter, in the end, it was always written,
and I put my trust in the Lord. My confidence is in Him. I will put my trust in Him. And that's what it is God requires of each and every one of us, is to put our trust, is to put our confidence in Him. We praise You, we thank You, we glorify, we magnify You, Lord. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks, oh, with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. Because of what the Lord has done for us. Give thanks. Oh, we give You thanks, O Lord. Oh, we give You thanks, O God. Give thanks with a grateful heart. With a grateful heart, give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks. With a grateful heart, Lord, we give You thanks. To the Holy One, we give thanks, we give thanks. Oh, we give thanks. Oh, Lord, we give You thanks, we give You thanks, we give You thanks. Break every chain, break every chain. Break every chain.
break every chain, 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 break every chain. Every chain, Jesus. Break every chain over our lives, Lord. Thank you, God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Come on, let's all just spend time. Lord, come on, birth fresh fire, a reviving fire, a new song, a new song, a new song, a new song, a new song. Oh yeah, oh yes, come on, a new song. Say, Lord, birth in us a new song, a new song, a new song. A new song, a new song, a new song, yeah, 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 yeah. I won't be afraid, I won't be shaken, for my God is on my side. I will stand in Him. Oh yes, I won't be shaken. Jesus, I won't be shaken. No matter what the enemy tries, I will stand by your side. Oh Lord, I won't be shaken. I won't be shaken. Break every chain. Break every chain. Open the floodgates of heaven. Let it rain. Let it rain.
Thank you, God. Thank you, Holy Spirit of God. We praise you, we glorify, we magnify your holy name. There is none like you, there is none like you. Thank you, God, for touching our hearts, for touching our lives. We praise you, we glorify, we magnify, we love you. We love you, Father. We praise you, Master. Thank you, Jesus. In Jesus' name, as we pray, amen, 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 amen. Amen. I thank Pastor Paul for giving me this time. Pastor Paul was very generous. Pastor Paul ne bahut hi udarta se mera जो है परिचय कराया. उन्होंने कहा कि हमने कई साल साथ में काम किया है. एक्चुअली सच ये है कि वो मेरे सीनियर पास्टर रहे कई साल, हमने साथ में काम नहीं, उन्होंने हमारी अगुवाई की कई साल. उनके मार्गदर्शन में कई साल परमेश्वर ने हमें चलने में मदद की और उनके मार्गदर्शन में परमेश्वर ने हमें बढ़ाया, मुझे मेरे परिवार को. मैं बहुत उम्र में बहुत छोटा था, कुछ 13-14 साल का था, तब से पास्टर पॉल हमारे सीनियर पास्टर रहे हैं. तो अगर वो कहते हैं कि हमने साथ में काम किया तो सही नहीं होगा. उन्होंने हमें कई मौके दिए, हमारे लिए कई प्रार्थनाएं की और हमारे कमजोरियों में हमारा बल बने. और जब परमेश्वर ने हमें एक दर्शन दिया, उन्होंने बहुत ही उदारता से हमें प्रार्थना के साथ, उनके आशीष के साथ जो है विदा किया, ताकि हम एक नए कार्य की शुरुआत कर सके. और मैं धन्यवाद करता हूँ परमेश्वर का निरंतर. जहाँ कहीं मुझे मौका मिलता है पास्टर पॉल के लिए, उनके जीवन के लिए, परमेश्वर के राज्य में एक आशीष का कारण वो हमारे लिए बने हैं. सो thank you, Pastor Paul. If I have not said it enough in the past, I want to say it one more time. You've been a great blessing to me, my family, to me and my wife, and to me and my parents for the longest time. And we are grateful for a man such as you, who God has raised and used in this generation to be a blessing. There are very few people that I can find like you, who are selfless, kingdom-minded, and I am grateful for to the Lord for you. Amen. तो आज हम परमेश्वर के वचन को सीखने जा रहे हैं. अगर मेरा 14 महीने का बेटा है अगर वो बीच बीच में ऐसे आवाज करता रहेगा तो प्लीज मुझे आप थोड़ा प्लीज एक्सक्यूज मी फॉर दैट. बट वी विल लुक इनटू द वर्ड ऑफ गॉड. Amen. Are we ready? You know, Zoom का मुझको अभी तक आदत हुआ नहीं है क्योंकि हम लोगों की आवाज को सुन नहीं पाते, कभी कभी चेहरों को भी देख नहीं पाते. बट एक अच्छा माध्यम है जो परमेश्वर ने हमें दिया. जैसे पास्टर ने कहा, हमारी कलीसिया एपोस्टोलिक रिवाइवल हाउस है और हम विले पार्ले एरिया में हमारी सेवकाई है. और परमेश्वर की दया से हमने पिछले 8 सालों से हम वहां पर सभा चला रहे हैं. और इस नए साल में जैसे हमने कदम रखा है, हम जानते हैं कि पिछले 2 साल बहुत ही गंभीर साल रहे हैं पूरे संसार भर के लिए. इट्स बीन अ टाइम ऑफ अनसर्टेनिटी फॉर अ लॉट ऑफ पीपल, बट फॉर पीपल इन द किंगडम, वो लोग जो परमेश्वर के राज्य में है, परमेश्वर के छाया में, हमें उसका अनुग्रह ढापे हुए. Hallelujah. The kingdom of God is governed by the principles of his kingdom. परमेश्वर का राज्य जो है उसके राज्य के सिद्धांतों से चलता है. Amen. And when we try to do things within the boundaries of the principles of his kingdom, we ensure that we are covered. We ensure that there is provision and we ensure that there is protection.
हालेलुया, जब हम परमेश्वर के राज्य के सिद्धांतों के अनुसार अपने जीवन को जीते हैं, सिद्धांतों के अनुसार अपनी सेवकाई को करते हैं, हम कुछ बातों को अपने जीवन में पाते हैं, हम उसकी सुरक्षा अपने जीवन में पाते हैं, हम उसकी जो है प्रोविजन को, उसके द्वारा उसके हमारे जरूरतों के पूरा होने को हम पाते हैं. सो हिज किंगडम कवर्स अस, द प्रिंसिपल्स ऑफ हिज किंगडम ensure that there is breakthrough in our life. परमेश्वर के राज्य के जो सिद्धांत है वो हमारे जीवन में इस बात का मानो एक एक उस उसके उसके सिद्धांतों के कारण हमारे जीवन में विजेताएं आती है, उसके सिद्धांतों के कारण हमारे जीवन में जरूरतों का पूरा होना होता है, उसके हाथ का नजर आना होता है. देयर आर डोर्स दैट ओपन बिकॉज वी आर वॉकिंग इन द प्रिंसिपल्स ऑफ गॉड. हम परमेश्वर के सिद्धांतों पर जब चलते हैं तब हम कुछ दरवाजों को अपने जीवन में खुलता हुआ देख पाते हैं. Hallelujah. So this morning we just want to read through a passage of scriptures and we want to focus on some principles that we will see in this passage of scriptures. In ek vachan ka ek bhag jab hum pad rahe hain, ye bhag aap mein se kai logon ne padha hoga, jana hai, main janta hu. Bahut saalon se Sunday school se hum is vachan ke hisse ko pad rahe hain. Par kuch siddhant hai jo hum usme se dekhenge. Hallelujah. मेरे पास अंग्रेजी बाइबल है और मैं कोशिश करूंगा उसमें से मैं अनुवाद करके पढ़ सकूं. यूहन्ना रचित सुसमाचार, द गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर 11, and we will read verse 1 onwards. पहले वचन से आगे हम पढ़ना शुरू करेंगे. This passage deals with the death, the burial and the resurrection of Lazarus. Amen. We'll not be able to go through the whole chapter. हम पूरे चैप्टर को शायद ना देख पाए, पर कुछ वचनों को हम देखेंगे. We will spend a little time meditating on a few scriptures. The verse 1 says, पहला वचन जो कहता है कि now a certain man was sick, named Lazarus of Bethany, the town of Mary and her sister Martha. Now, मैं King James version से पढ़ रहा हूँ. Now a certain man was sick, named Lazarus of Bethany, the town of Mary and her sister Martha. कि एक व्यक्ति जिसका नाम लाजरस था, जो बेतनी गांव का रहने वाला, बेतनी नगर का रहने वाला, वो बीमार था. एंड बेतनी द टाउन ऑफ मैरी एंड मार्था, और बेतनी जो नगर है वो मार्था और मरियम का नगर है. नाउ इफ वी लुक एट द पंक्चुएशन correctly, अगर हम ध्यान से देखें इस वचन को, इस पहले ही वचन को, let me read till verse 3, हम तीसरे वचन तक पढ़ें. It was that Mary which anointed the Lord with ointment, wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick. Therefore, his sisters sent unto him, saying, Lord, behold, he whom thou lovest is sick. ये वही मरियम है जिसने प्रभु के सर पे इत्र मला था, उसके पांवों को अपने बालों से पोछा था, उसी का भाई लाजरस बीमार था. और जब वो बीमार हुआ तब उसकी बहनों ने प्रभु को संदेश भेजा कि प्रभु जिससे आप प्रेम करते हैं वो बीमार है. हालेलुया, द वन दैट यू लव इज सिक. Now the Bible says, Bible कहती है that a certain man named Lazarus of Bethany. So Lazarus के बारे में अगर पहला जो परिचय दिया गया वो ये था कि वो ये वही Lazarus है जो Bethany नगर का रहने वाला है.
लेकिन जब आप उसके बहनों के विषय में देखते हो, व्हेन इट्स टॉकिंग अबाउट द सिस्टर्स, इट सेज द टाउन ऑफ मैरी एंड हर सिस्टर मार्था. सो देयर वाज अ सर्टेन मैन सिक, देयर इज इंफॉर्मेशन गिवन, एक जानकारी दी गई है कि एक व्यक्ति बीमार है. उस व्यक्ति का परिचय दिया गया है कि उसका नाम जो है लाजरस है. उसका नाम लाजरस है और लाजरस के बारे में एक परिचय यह दिया गया कि वो बेतनी नगर का है. दैट मीन्स लाजरस आइडेंटिटी was connected to his city. They identified him as Lazarus of Bethany. But when they're talking about Martha and Mary, they talk about them as Bethany, the town of Martha and Mary. आपको फर्क समझ में आ रहा है? जब लाजरस का परिचय दिया गया, उसके विषय में ये कहा गया कि वो बेथनी नगर का रहने वाला है. लेकिन जब बेथनी नगर के बारे में ज्यादा जानकारी दे जा रही थी, तो ये कहा गया कि ये वो नगर है जो मार्था और मरियम का है. ओके, ये वो नगर है जो मार्था और मरियम का है. सो लाजर को उसके नगर के नाम से जाना जाता था, लेकिन बेथनी नगर जो है वो मार्था और मरियम के नाम से जाना जा रहा. सो मार्था एंड मैरी हैड रिजन टू अ सर्टेन स्टैचर इन द सिटी, दैट द सिटी नाउ वाज बीन आइडेंटिफाइड एज देयर सिटी. आई होप यू आर अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, that in our walk with God, हमारे परमेश्वर के साथ चलने में, हमारा परमेश्वर के साथ जो यात्रा है, उसमें हम चलते हुए, जब हम उसके करीब में चलते हैं, there is a stage where you reach that the geography where you are is known by your name. All right. You know, it would be good if I could see some faces, because I can't hear your voice, I can't see your faces, nothing. So I don't know what your reactions are. Yeah, thank all you are so listening, much. Thank all you. Are that, listening. That helps. Pastor Vijay, all are listening. In our walk with God, हमारा परमेश्वर के साथ जो चलना है, we reach a particular stage where we are, where God raises us in stature, God raises us in authority, God raises us in influence, in such a manner that us jagah mein, us jagah ko hamare naam se jana jata hai. Jaise Bethany ko Martha aur Maryam ka nagar kaha gaya, जबकि लाजर के विषय में कहा गया कि लाजर बेथनी का रहने वाला है, लेकिन बेथनी का एड्रेस अगर किसी को पूछा तो वो कहते हैं बेथनी, अच्छा मरियम और मार्था का नगर. सो यू सी देयर इज अ डिफरेंस, फर्क है. यू नो, हम आप सभी परमेश्वर के दास है, हम सब परमेश्वर के सेवक है. यू नो, अगर हम पुराने करार में देखें तो जगहों को लोगों का नाम दिया गया. You know, they were called Canaanites because the descendants of Canaan lived in that place. You know, अगर हम इज़राइल के 12 गोत्रों को पढ़ें, तो उन वो लोग जिस जगह में रहे, उस जगह को उनके परिवार का नाम मिल गया. अगर किसी जगह को कहा गया this is the land of the Canaanites, कि ये कनानियों का जगह है, तो इसके लिए कहा गया क्योंकि जो कनान के जो वंशज थे वो वहां पर उस जगह में रहने लगे थे. सो दे बिकेम द स्ट्रॉन्ग होल्ड इन दैट एरिया, दे बिकेम द स्ट्रॉन्ग मैन इन दैट एरिया. व्हाट आई वांट टू से इज द प्रिंसिपल ऑफ गॉड इज दिस,
and he still wants to see his people become strong structures and strongholds where he has placed us. Are you with me? God desires, परमेश्वर चाहता है कि हम जो हम हमारी बुनियादी पहचान ये है कि हम कलीसिया है, हमारी बुनियादी पहचान ये है कि हम परमेश्वर की भेड़ है, हम हमारी बुनियादी पहचान ये है कि हम उसकी दुल्हन है, उसके आने का इंतजार कर रहे हैं. बट गॉड वॉन्ट्स अस टू ग्रो इन स्टैचर. परमेश्वर चाहता है कि हम हमारे कद में, हम हमारे अधिकार में, हमारे सामर्थ्य में ऐसा ऊंचा उठे कि वी बिकम स्ट्रॉन्ग होल्ड्स वेयर वी आर, वेयर इवन वेन the devil wants to do something, he has to come and take permission. Are you understanding me? अगर दुश्मन भी चाहता है कि कुछ करना है हमारे इलाके में, तो उसको आके हमसे परमिशन लेना होगा. I'll take you back to a scripture in Genesis. Genesis, God blessed Adam and Eve. The same blessing he spoke over Abraham. परमेश्वर ने आदम और हवा को एक आशीष दिया, वही आशीष उसने आदम इब्राहिम के ऊपर भी डिक्लेयर किया. कहा कि तुम फूलो फलो, पृथ्वी में भर जाओ, शासन करो, यू नो, बी फ्रूटफुल, मल्टीप्लाई, हैव डोमिनियन. What does dominion mean? That you have been given a domain, you are given a geography. आपको एक जगह दी जाती है जहां पर आपका डोमेन है, आपका राज है, आपका वर्चस्व है. वहां पर अगर कुछ करना है तो आपके परमिशन के अलावा नहीं होगा. जैसे आपके घर है, इन योर होम्स आई कैनॉट कम एंड डिक्टेट हाउ यू रन योर हाउस. व्हाई? बिकॉज यू हैव डोमिनियन इन योर हाउस. आपके घर में कैसे आपका घर चलना है, कैसे आपका परिवार चलना है, ये कोई और तय नहीं करता है, ये आप तय करते हो. क्यों? क्योंकि आपको आपके घर में रखा गया है, आप आपके घर के राजा हो, मालिक हो, आपके घर का शासन आपके हाथ में है. इन द किंगडम वेयर गॉड हैज प्लेस्ड अस, जहां परमेश्वर ने हमें रखा है, वो चाहता है कि चलते चलते, बढ़ते हुए, हम एक ऐसी जगह पर पहुंचे वेयर वी बिकम स्ट्रॉन्ग होल्ड्स, where we become people that are actually having dominion. Are you understanding me? Let me give you a little more example. Why is it that people go to certain ministries? क्यों ऐसा है कि लोग कहते हैं कि इस पास्टर के हम मिनिस्ट्री में जाएंगे, उनके चर्च में जाएंगे, वहां जाएंगे, वहां बहुत चिन्ह और चमत्कार होते हैं. सुना है आपने? और वी विल गो हियर, वी विल सी अ लॉट ऑफ डिलीवरेंसेस. इनके कलीसिया में जाएंगे तो दुष्टात्मा से पीड़ित बहुत लोग छुटकारा होता है, तो उनको वहां पर लेके जाओ. बिकॉज उस जगह में उनका ऐसा वर्चस्व हुआ है, दे हैव ग्रोन टू अ सर्टेन स्टैंडर्ड, दे हैव ग्रोन टू अ पर्टिकुलर अथॉरिटी इन दैट प्लेस, दैट द सिटी इज नोन बाय देम. वो शहर उनके नाम से जाना जाता है. जैसे अगर आज मैं कहूं पंजाब, तो लोग कहेंगे पास्टर अंकुर नरुला. आमीन. क्यों? क्योंकि सिर्फ इसलिए नहीं कि उनका कलीसिया बड़ा है, लेकिन वहां पर कुछ काम हो रहा है. वहां पर उस जियोग्राफी में, उस लोकेशन के अंदर अगर वो जाते हैं तो दुष्टात्माओं को परमिशन लेना पड़ता है कि हम लोग आ सकते हैं क्या. एंड वो कहता है नहीं, नहीं आ सकते हो. यीशु मसीह जब नाव में बैठकर तूफान को शांत कर दूसरे जगह पर गए, वहां पर दुष्टात्मा कहती है कि तू समय से पहले क्यों आ गया, हमें परमिशन दे दो कि हम इन सुअरों में समा जाए. दुष्टात्माओं ने परमिशन मांगा. सो जीसस हैड ऑलरेडी ग्रोन टू अ सर्टेन स्टैंडर्ड. यीशु मसीह का अपना एक वर्चस्व था, यू नो, उनका एक अधिकार में वो चलते थे, डोमिनियन में चलते थे. जहां जाते थे उनका सामर्थ्य, अधिकार नजर आता. ये दुष्टात्माओं को परमिशन लेना पड़ा, प्लीज हमको यहां से जाने दो, हमको कम से कम सुअरों में समाने दो, अगर हमको इसमें से निकाल रहे हो तो सुअरों में जाने दो. सो यू अंडरस्टैंड, मार्था एंड मैरी हैड रिजन टू अ पर्टिकुलर स्टैंडर्ड इन देयर वॉक विद गॉड. उनका परमेश्वर के साथ जो रिश्ता है,
उनका परमेश्वर के साथ जो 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 चलना है उसमें वो एक ऐसे कद में पहुंचे थे, ऐसे ऊंचाई में पहुंचे थे कि वो शहर उनके नाम से जाने जाना लगा। द सिटी वॉज नोन बाय देयर नेम। आमीन। नाउ आई नो वी आर नॉट फिजिकल किंग्स। हम लोग जो है फिजिकली दुनिया में हमको राजा बोल के कोई नहीं कहता, मगर आत्मिक क्षेत्रों में हमें परमेश्वर ने राजा और याजक कहा है ना। तो अगर हमें राजा कहा है तो हमारे अधीनता में कोई एरिया तो होगा, क्योंकि राजा का एक विरासत होता है, राजा का एक राज्य होता है, उसकी सीमाएं होती हैं और उस सीमा के अंदर उसका राज्य चलता है, उस सीमा के बाहर उसका राज्य नहीं चलेगा क्योंकि उस सीमा के बाहर किसी और का राज्य है। अगर आज हमें मुंबई में रखा गया है या जिस किसी शहर में आप हैं हमें रखा गया है, तो आपको आत्मिक रीति से वहां पे राजा और याजक बनाया गया है। तो आपका एक जो है राज्य है, आपका एक सीमा है, उसके अंदर आपका एक अधिकार है। Hallelujah. और हमें समझना है हमारा अधिकार क्या है। These are the principles. That is why it is important कि इस शहर में भी रहने के बावजूद, एक शहर में रहने के बावजूद हम समझे कि हम अकेला पूरा शहर नहीं जीत सकते। यीशु मसीह के लिए हमें उनकी भी जरूरत है, उनकी भी जरूरत है, क्योंकि उन्हें एक इलाका दिया गया है, उन्होंने उस इलाके में इतने आंसू बोए हैं, इतनी प्रार्थनाएं बोई हैं, इतने अर्पण बोए हैं, इतना मध्यस्थी किया है कि उस इलाके का जो अधिकार है उनके हाथ में दिया गया है। अगर आपको उस इलाके में जाके काम करना है तो आपको उनके संग ही काम करना पड़ेगा ताकि आपके फल नजर आए। हालेलुया। आमीन। मुझे याद है मैं बहुत छोटा था, लेकिन मैं पहली बार एक बड़े सभा के आयोजन के मीटिंग में गया था, यू नो, और मुंबई शहर में हो रहा था वो। और उन्होंने जो बाहर से सेवकाई आई थी, उन्होंने मुंबई शहर के सारे बड़े बड़े पास्टर्स थे जिनको बुलाया था, यू नो, पास्टर जोसेफ थे और यू नो बहुत सारे लोग। क्यों उनको बुलाया गया? क्योंकि पास्टर जोसेफ जैसे जो सेवक है उन्होंने इतने साल यहाँ पर सेवकाई करी। This city became their dominion. ये शहर उनका शासन केंद्र हो गया। इस शहर में अगर कुछ करना है आत्मिक रीति से तो आपको इस शहर के पिता का जो आशीष का जरूरत है। Hallelujah. You understanding me? So you need the blessing of the father of the city. You need the blessing of the man of the city or the king of the city who has been established to do anything in the city, to achieve anything that is worthwhile. Kuch agar hasil karna hai us shahar. That is a principle. So Martha and Mary were known as people. The city was known by their name. वो शहर उनके नाम से जाना जा रहा था और उनका भाई बीमार था। ऐसा नहीं है कि आप किसी भी दर्जे पर पहुंच जाए तो आपके जीवन में, आपके परिवार में कोई कमी नहीं है। अगर राज्य है तो राज्य की समस्याएं होंगी, अगर राज्य है तो राज्य में पीड़ाएं होंगी, लेकिन परमेश्वर ने आपको एक ऊंचाई पर रखा है, एक एक्सेस दिया है। व्हेन यू कम टू दैट स्टैचर, जब आप उस अधिकार पे, उस डोमिनियन में चलते हो, आपको एक एक्सेस दिया जाता है, आपको एक रास्ता के लिए बनता है, where you can send information directly to Jesus. There is an access path, there is a road that is open. Amen. एक दरवाजा खुलता है। कुछ लोग कहते हैं ना, अरे उनका प्रार्थना परमेश्वर जल्दी सुनता है। ऐसा नहीं है, वो चले हैं, उन्होंने वो रास्ता बनाया है। It has been years of work. It has been years of faithfully serving. सालों का परमेश्वर का सेवा करना, सालों सा परमेश्वर के पीछे ईमानदारी से चलना, बलिदान में चलना, आज्ञा पालन में चलना, इनके कारण वो एक रास्ता बना है जिसके कारण उनका संदेश डायरेक्टली पहुंच सकता है। Hallelujah. Are you understanding me? Amen. And the Bible says, it was this Mary which anointed the Lord with ointment and wiped his feet with the hair whose brother Lazarus was sick. ये वो मरियम है। अब मरियम को विषय में तो बता दिया गया कि बेतनी नगर मरियम का नगर है, बेतनी नगर मार्था का नगर है, लेकिन ये वो मरियम है। अचानक ये लोग उस दर्जे पर नहीं पहुंचे, ये वो मरियम है जिसने उस समय जब उसका आत्मिक जीवन जीरो था, जब उसके विषय में शहर के लोग अच्छी बातें नहीं करते थे, तब यीशु मसीह के पांव के ऊपर इत्र मला था।
उसके पांवों को आंसुओं से धोया था, अपने बालों से पोंछा था, उसके पांवों को चूमा था. हाउ डिड शी रीच दैट स्टैचर, वो उस कद पर, हाउ डू वी रीच अ पर्टिकुलर स्टैंडर्ड इन द किंगडम? व्हाई इज इट दैट वी लुक एट सम मैन ऑफ गॉड एंड से दे आर पावरफुल मैन ऑफ गॉड, गॉड यूजेस देम पावरफुली, व्हाई इज इट हम कुछ परमेश्वर के दासों को देखते हैं और कहते हैं कि परमेश्वर उनका महान रीति से इस्तेमाल करता है, कितना सामर्थ्य में वो चलते हैं? क्यों? ओवरनाइट नहीं हुआ है ना. When they were nothing, they learned to sit at the feet of Jesus. जब वो कुछ नहीं थे, वो यीशु मसीह के चरणों में बैठना सीखे. जब वो कुछ नहीं थे, जब लोग उनके बारे में बुरी राय रख रहे थे, remember what they said, याद रखे कि मरियम के विषय में उन्होंने क्या कहा था. उन्होंने ये कहा कि अगर यीशु को पता होता कि ये कैसी स्त्री है तो उसको अपने नजदीक नहीं आने देते, उसको छूने नहीं देते, क्योंकि ये एक पापी स्त्री है. They declared that she is a woman of bad reputation. She was a woman who had a bad character. She was a woman of promiscuous nature. But she did not care. उसने परवाह नहीं की कि लोग क्या कह रहे हैं. वो खेदित होके एक तरफ जाकर अकेले होने गए कि यार कलीसिया में मैं गई और लोगों ने मेरे बारे में सही नहीं सोचा, इस पास्टर ने मेरे बारे में सही नहीं सोचा, उस पास्टर ने मेरे बारे में ऐसा नहीं कहा. उसने उन लोगों की परवाह नहीं किया, वो यीशु मसीह के चरणों में बैठी रही. जो उसके पास का सबसे उत्तम था उसने यीशु मसीह के ऊपर पूरा उंडेल दिया. She gave, so she didn't even, वो सिर्फ आराधना करने के लिए नहीं आई थी, वो सिर्फ माफी मांगने, इनफैक्ट उसने माफी मांगी भी नहीं अपने बुरे जीवन के लिए. She just came and sat. She had tears of repentance. उसके पास केवल आंसू थे, उसने वो आंसू बहाए जो उसके पश्चाताप के आंसू थे. वो आई, उसने माफी भी नहीं मांगी. She bought a sacrifice. उसने एक अर्पण लेकर आया. Amen. Can I tell you this? The principle of God is this. Our sacrifice speaks louder than our words. हमारा जो अर्पण है, हमारा जो बलिदान है, हमारे शब्दों से ऊंचा आवाज उसका होता है. Amen. Hallelujah. Our sacrifices speak louder. The altars that we build speak on our behalf. हम जिन वेदियों को स्थापित करते हैं, आज हम कोई फिजिकल वेदी नहीं बना रहे हैं, आज हम किसी जानवर की बलिदान नहीं चढ़ा रहे हैं, लेकिन हम वेदियां स्थापित करते हैं. हमें याद रखना है, किंगडम ऑफ गॉड वी बिल्ड altars एवरी डे. हम अर्पण चढ़ाते हैं, उनको वेदियों पर रखते हैं. हमारा जीवन ही एक वेदी है. आमीन. जब आप उपवास कर रहे हो, आप क्या कर रहे हो? आप वेदियां स्थापित कर रहे हो. जब आप कहते हो कि मैं अगले 10 दिन तक फोन नहीं यूज करूंगा, हर प्रकार का डिस्ट्रैक्शन जो मेरे फोन के कारण आता है उसको मैं बंद करके एक तरफ रख रहा हूं, भले ही मेरे कुछ इंपॉर्टेंट मिस कॉल्स, कुछ कॉल्स छूट जाए, आप क्या कह रहे हो? मुझे बिजनेस में नुकसान हो जाए चलेगा, मैं वेदियां स्थापित कर रहा हूं. वॉट आई एम विलिंग टू सैक्रिफाइस विल डिटर्मिन वॉट आई एम विलिंग टू रिसीव इन द किंगडम. मैं किन बातों को त्यागने के लिए तैयार हूं, उन बातों पर निर्भर करेगा कि मैं क्या पाऊंगा परमेश्वर के राज्य में. Hallelujah. The kingdom is governed by principles. The reason she rose to a certain standard is that she did not come asking for mercy. She did not come asking for blessings. She knew if I can just find place at the feet of Jesus. Agar main Yeshu ke charnon mein sthan pa sakun, agar main wahan baith ke kuch der ro sakun, agar main uske पांवों को चूम सकूं और मेरा सबसे उत्तम मैं उसको दे सकूं, I will be lifted up. Hallelujah. Our sacrifices lift us up. What we are willing to give away. The Bible is full of people who made worthy sacrifices and God changed the trajectory of their life. परमेश्वर ने उनके जीवन के दिशा को बदल दिया जब लोगों ने
कुछ अर्पणों को बोया. कैन आई गिव यू फ्यू एग्जांपल्स टुडे? आई डोंट थिंक वी विल बी एबल टू गो पास्ट दिस टू थ्री वर्सेस. आज इन दो तीन वचनों से आगे शायद हम बढ़ नहीं पाए, बट मैं कुछ उदाहरण आपको देना चाहता हूँ. How many of you remember Bartimaeus, the blind man who was crying and asking Jesus to heal him? हमें से सभी लोगों को बार्तिमेय याद होगा. Amen. Now, आप बोलेंगे कि उसने क्या बलिदान दिया? What sacrifice did he make? Bible says he was crying. वो रो रहा था, पुकार रहा था, कहता है यीशु दाऊद की संतान मुझ पे दया कर. लोग उसको चुप कराने लगे कि क्यों शोर कर रहा है. जितना लोगों ने उसको चुप कराया वो उतना ज्यादा और जो है बढ़ने लगा, उतना ज्यादा वो और जो है उसने आवाज देना शुरू किया. एंड द बाइबल सेज उसकी आवाज सुन के यीशु मसीह रुक गए. उसकी आवाज सुन के यीशु मसीह रुक गए. बाइबल कहती है कि यीशु मसीह रुके और यीशु मसीह ने कहा उसको मेरे पास लेकर आओ. ब्रिंग हिम टू मी ही सेड. एंड द बाइबल सेज कि जब उसने सुना कि यीशु मसीह उसको पुकार रहे हैं, उसने अपना जो अंगोछा था वो एक तरफ फेंक दिया और वो यीशु मसीह के पास गया. He threw the mantle that was on him and he went to Jesus. You know, if we study, अगर हम इतिहास पढ़ें, अगर हम उन दिनों के कल्चर को पढ़ें, तो वो जो चादर उसने ओढ़ी थी वो उसका लाइसेंस था, जो ये दिखाता था कि ये सच में अंधा है, इसे भीख दी जानी चाहिए, जो सरकार ने उसको दिया था. तो व्हाट ही डिड वाज, इससे पहले कि उसको उसका चंगाई मिलता, उसने वो अंगोचा फेंक दिया. कहता है कि अब नाउ दैट आई हैव एन ऑडियंस विद जीसस, अब जब यीशु मसीह का ध्यान मैंने आकर्षित कर लिया है, मुझे इसकी जरूरत नहीं है. हालेलुया. सी इट्स अ प्रिंसिपल. ही गेव अवे हिज सोर्स ऑफ लाइवलीहुड because he knew that he has found an audience with Jesus, and after this day, after this encounter, he will not need this blanket. Hallelujah. उसको पता था कि अब जबकि मेरा यीशु मसीह के साथ मुलाकात हुआ है, मैंने उसके ध्यान को पाया है, मुझे और किसी चीज का जरूरत नहीं है. The same with Maryam. Maryam ने क्या किया कि उसने कहा मुझे यीशु मसीह के चरणों में बैठने का मौका मिला है, आज के बाद मुझे ये परफ्यूम, ये इत्र यूज करके दूसरे पुरुषों को अपने ओर आकर्षित करने का जरूरत नहीं पड़ेगा, मुझे मेरे पुराने बिजनेस में जाने का जरूरत नहीं पड़ेगा, क्योंकि मुझे परफेक्ट जो मनुष्य है, आई हैव फाउंड फेवर इन द आईज ऑफ द परफेक्ट मैन, आई डोंट नीड एनी अदर मैन्स लव नाउ. उसने वो छोड़ दिया. सो एट द एंड ऑफ इट बार्तिमेयस वॉज एबल टू रिसीव साइट. So what we are able to give away, what altars we are building will determine, the altars that we are building will determine how high and how far we will go. हम जो वेदियों को स्थापित करते हैं उस पे निर्भर करता है कि हम कितना दूर जाएंगे, कितना ऊंचा परमेश्वर के राज्य में हम उठेंगे, कितना असरदार हम होंगे, कितने फलदायी हम होंगे. Hallelujah. We thank God for men and women of God who has walked before us, who have carved the way for us. हम परमेश्वर के उन दासों का, हमारे अगुओं के लिए, उनके जीवन के लिए धन्यवाद करते हैं जिन्होंने हमें इन बातों को सिखाया, जिन्होंने हमें जो है चलना सिखाया, जिन्होंने हमें ये सारी बातों को करके सिखाया. Hallelujah. Our sacrifices matter. Our altars speak on our behalf, people of God. परमेश्वर के लोगों, हमें याद रखना है कि हमारी वेदियां जो हम स्थापित करते हैं वो हमारे लिए बोलती हैं. हमारी वेदियां हमारे लिए बोलती हैं. इसीलिए जरूरी है कि वी मेक बिल्डिंग ऑफ ऑल्टर्स एज अ लाइफस्टाइल. हमारे जीवन में वेदियां कायम करना ये जो है केवल संडे की बात नहीं होना है, निरंतर हर दिन हमारा जीवन शैली होना है कि हम वेदियां स्थापित करें.
हालेलुया। कैन आई आस्क यू अ क्वेश्चन, क्या मैं आपसे एक सवाल करता हूँ? हम घर में ज्यादा प्रार्थना करते हैं कि कलीसिया में? घर में ना, क्योंकि कलीसिया तो हम हफ्ते में एक बार जाते हैं। जब से ये पेंडेमिक शुरू हुआ है तो लोग तो दो दो साल से गए नहीं है, क्योंकि ऑप्शन नहीं है। मगर जब था तब भी हम कलीसिया हफ्ते में एक बार जाते थे, या मैक्सिमम दो बार अगर हफ्ते के बीच में कोई सभा हुई हो, और जाएंगे तो 2 घंटा 3 घंटे के लिए। तो घर में हम जितनी प्रार्थना करते हैं वो कलीसिया में जितनी हम प्रार्थना कर रहे थे उसकी तुलना में कई ज्यादा है। आप घर पे जितना बाइबल का अध्ययन करते हैं, पढ़ते हैं, वो आप कलीसिया में जितना करते हो उससे ज्यादा है। आमीन। लेकिन फर्क क्या है पता है? क्यों ऐसा होता है कि हम लोगों को कहते हैं, अरे आप कलीसिया आओ, देखो आपके जीवन में कितना काम होगा, आप आओ कलीसिया आओ, आपके जीवन में छुटकारा होगा। हम कितने विश्वास से कहते हैं, हम कितने जो है इससे कहते हैं कि कम टू चर्च, वी विल प्रे एंड यू विल सी द पावर ऑफ गॉड। क्यों ऐसा है कि हम ये कहते हैं कि कलीसिया में परमेश्वर का सामर्थ दिखता है मगर घर में नहीं? क्या फर्क है? जबकि घर में हम ज्यादा समय प्रार्थना करते हैं, हम घर में ज्यादा समय आराधना करते हैं। फर्क यह है कि कलीसिया में हम वेदियां स्थापित करते हैं, कलीसिया में हम अपने अर्पणों को लेकर जाते हैं, कलीसिया में हमारा बलिदान होता है। आमीन। मैं ये नहीं कह रहा कि आपके घरों में आप बलिदान बलिदान का जीवन नहीं जी रहे, बट द डिफरेंस इज वी ब्रिंग आवर सब्सटेंस टू द हाउस ऑफ गॉड। हम हमारे मटेरियल्स को जो प्रभु ने हमें दिया है, कमाने का हमको मौका दिया है, अवसर दिया है, गुण दिया है, हमारी मेहनत जो है, हमारे जीवन से हमने जिन बातों को पैदा किया है, हम उन्हें परमेश्वर के घर में लेकर आते हैं और हम कहते हैं प्रभु जी हम इनको आपको अर्पण कर रहे हैं, तो ऐसा होने दो कि इस अर्पण को आप रिसीव करो। और परमेश्वर किसी भी अर्पण को आज भी आग में ही रिसीव करते हैं, हमको फिजिकली दिखता नहीं, हमारे नोट जलते नहीं है जो हम ऑफरिंग बैग्स में डालते हैं, लेकिन परमेश्वर की अग्नि हमारे अर्पणों को स्पर्श जरूर करती है और इसीलिए सामर्थ्य उतर के आता है। हमारे घरों में भी, इन माय हाउस, मेरे घर में एक ड्रॉर है जिसमें मैंने एक छोटा सा बॉक्स रखा हुआ है। जब कभी हम प्रार्थना करते हैं, हम पति पत्नी और अब मेरा बेटा, हम कोशिश करते हैं हर बार हम जाके एक अर्पण वहां पर डालें। क्यों हम अर्पणों को केवल कलीसिया के लिए सीमित रखें? हमारे घर में भी हम अर्पण दे सकते हैं, बाद में इकट्ठा करके संडे कलीसिया ले जाते हैं और वहां पर डाल देते हैं, मगर हमारे घर में भी हमें उस खुले आसमान की जरूरत है, हमारे घर में भी हमें उस खुले स्वर्ग की जरूरत है। हालेलुया। हमारी वेदियां हमारे लिए बोलती हैं, हमारी वेदियां हमारे लिए ऊंचे स्वर में आवाज लगाती है। Why is it that some places have so much power? Why? हमारे कलीसिया में, आपने कई बार नोट किया होगा, मैंने भी बचपन में एक दो बार देखा था कि कुछ नए लोग हमारे घर में आए क्योंकि मम्मी ने उनको इनवाइट किया था और कहा चलो हम कलीसिया चलते हैं। अब घर में भी उनके लिए प्रार्थना हुई, लेकिन जब कलीसिया लेकर जाके उनके लिए प्रार्थना किया, कलीसिया में उनके लिए प्रार्थना की गई, तो उनमें से दो लोगों में से जो है दुष्टात्माएं निकलने लगी। अब मैं जब सोचता हूं तो मैं ये सोचता हूं, अरे घर में भी तो हमने यीशु मसीह के नाम में प्रार्थना की थी, कलीसिया में भी यीशु मसीह के नाम में प्रार्थना की है, तो फर्क क्या हुआ? हम कलीसिया में वेदियां स्थापित करते हैं, हम हमारे अर्पणों को लेकर आते हैं, हमारे जीवन का निचोड़ हम वहां पर लेकर आते हैं, वहां पर बलिदान हम रखते हैं और वहां पर हम आग देखते हैं, वहां पर हम सामर्थ देखते हैं। हमारे घरों में भी अगर हमें सामर्थ नजर आना है तो हमें वेदियों को स्थापित करना है। हालेलुया। आई होप आई एम मेकिंग सेंस टू यू गाइस। आमीन। व्हाई इज इट, क्यों ऐसा होता है कि जब घर में हम प्रार्थना के लिए बैठते हैं तो हमारे बच्चे यहां वहां दौड़ते, कभी कभी उनको चुप बैठने के लिए बोलना पड़ता है, मगर कलीसिया में यही बच्चे एक जगह पर बैठते हैं, संडे स्कूल में आराम से बैठते हैं। क्यों? क्योंकि हमने फर्क बना के रखा है कि ये कलीसिया है, ये घर है, मगर हमारा घर भी कलीसिया है, हमारा घर भी कलीसिया है, क्योंकि कलीसिया से पहले परमेश्वर ने घर का स्थापना किया, परिवार का स्थापना किया, परिवारों में परमेश्वर की उपस्थिति पहले आई। हालेलुया। Our houses need to have the same power that we see manifest in the house of God.
हमारे घरों में भी परमेश्वर का वही सामर्थ्य नजर आना है जो कलीसिया में नजर आता है। और ये एक सिद्धांत है परमेश्वर का। Why do we wait to take somebody to the house of God on Sunday when his deliverance can happen on Monday in my house? Hallelujah! हमारे घर में अगर किसी दुष्टात्मा पीड़ित व्यक्ति को सोमवार के दिन ही छुटकारा मिल सकता है तो हम इतवार का इंतजार क्यों करें? Hallelujah! हमारी वेदियां हमारे लिए बोलती है प्यारों। May I pray for each and every one of us, may we be able to establish altars in our homes that will bring about deliverance and healing and power manifesting in our homes. Hallelujah! So Mary and Martha did not come to that stature just like that. Maryam aur Martha us जगह में ऐसे ही नहीं पहुंचे, उन्होंने वेदियां स्थापित की। उसके जीवन का सबसे बहुमूल्य जो उसके जीवन का जो है उसके साल भर की कमाई थी उसने दे दिया। Amen. इलाइशा ने उसके जो है 24 बैल एक साथ काट दिए। कहता है मैं वापस इस खेती के चक्कर में नहीं जाऊंगा, मुझे मेरा मालिक दिख गया है, मुझे मेरा स्वामी दिख गया है, मुझे बुलाया गया, मैं इसके पीछे जाऊंगा। What he was willing to give away, उसने क्या दे दिया, उसके कारण वो इतना सामर्थी जो है और वो उसके पीछे चला, उसका सेवा करते हुए पीढ़ियों तक, यू नो सालों तक वो उसके पीछे चला। बाइबल में 3 चैप्टर में लिखा हुआ है, मगर वो 3 चैप्टर का बात नहीं है। एलिया जाने के बाद भी इलाइशा का जो है पहचान केवल इतना था, कई जगहों में जब वो जाता था लोग कहते थे कि ये वो है जिसने एलिया के हाथ पर पानी डाला था, यानी कि एलिया के हाथ धुलवाता था, वो जिसके 12 जोड़ी बैल थे। 12 जोड़ी बैल मतलब 24। उसने हल के साथ सारे 24 बैलों को जला दिया, अर्पण कर दिया, वेदी स्थापित की, और बाद में जब वो जा रहा है पूछता क्या चाहिए तुझको, कहता मुझे दुगना भाव चाहिए। What we are willing to give away. The kingdom of God is governed by principles. परमेश्वर के राज्य जो है वो उसके सिद्धांतों and से चलाया जाता है। And sitting at his feet, उसके चरणों में बैठना जितना जरूरी है, उसके आवाज को सुनना जितना जरूरी है, उतना ही हम उसके पास क्या लेकर आते हैं ये जरूरी है। There is no surprise why Jesus stood in the temple watching people give their offerings. कोई अचंबा नहीं होना चाहिए हमको कि क्यों यीशु मसीह मंदिर में खड़े होकर देख रहे थे कि लोग अपना अर्पण कैसे दे रहे हैं, कितना दे रहे हैं, किस दिल से लेकर आ रहे हैं। और जब लोगों के दिल में खोट नजर आया तो उसने कहा भी, तुमने जो है तुम्हारे पास बहुत था उसमें से थोड़ा लाया है, स्त्री ने तो अपना सारा जीवन दे दिया, तो किसकी वेदी ज्यादा बोली उसके लिए? उस विधवा की वेदी ज्यादा सामर्थ्य थी क्योंकि उस विधवा के लिए यीशु मसीह स्वयं खड़े रहकर बोले। हालेलुया! इफ वी वांट गॉड टू स्पीक ऑन आवर बिहाफ, इफ वी वांट गॉड टू फाइट आवर बैटल्स, वी नीड टू बिल्ड ऑल्टर्स। हमें उन वेदियों को स्थापित करना पड़ेगा, एक बलिदान का जीवन जीना पड़ेगा, हमें हर डिस्ट्रैक्शन को अलग करना पड़ेगा, उसके चरणों में बैठना सीखना पड़ेगा। अगर मार्था और मरियम सीधा यीशु मसीह को संदेश भेज सकते थे और क्या कहते थे कि प्रभु जिससे आप प्यार करते हो वो बीमार, उसने ये नहीं कहा कि प्रभु हमने देखो कितना प्रार्थना किया है, हमने इतने सालों से सेवकाई किया है, हमने इतना साल से आपके पीछे ईमानदारी से चल रहे हैं, प्लीज चंगाई दे दो। नहीं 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 नहीं, वो कहती परमेश्वर हमारे बलिदान के जीवन से आपको पता है कि हम आपसे प्यार करते हैं, तो हम अपने प्यार की दुहाई नहीं देंगे आपको। हम हमेशा परमेश्वर के सामने जाते हैं ना तो हम दुहाई देते कि प्रभु हमने ये किया, हमने वो किया। ना ना, गॉड डजंट वर्क ऑन व्हाट वी हैव डन। वो याद रखता है हमारे बलिदानों को, इसमें कोई ये नहीं है, बट गॉड रिस्पॉन्ड्स टू हिज इन्वेस्टमेंट ऑफ लव दैट ही हैज मेड टुवर्ड्स अस। परमेश्वर अगर हमारे प्रार्थनाओं को सुनता है और हमें उत्तर देता है तो वो उसका कारण केवल वो प्रेम है जो उसने हमारे अंदर उंडेला है, हिज लव दैट इज इन्वेस्टेड इन अस। तो हमें दुहाई देने की जरूरत नहीं, भीख मांगने की जरूरत नहीं है। वो कहती है जिससे आप प्रेम करते हो वो बीमार, तो आप आके सॉर्ट करो। योर लव,
प्रभु जिसके अंदर आपने आपका प्यार उंडेला है उसके अंदर आकर आप थोड़ी चंगाई उंडेल दो, क्योंकि आपका प्यार चंगाई से ज्यादा कीमती है। हालेलुया, आमेन। डू वी बिलीव हिज लव इज मोर प्रेशियस देन द हीलिंग इन आवर बॉडी? Yes. So what Mary and Martha is saying, Lord, you have already poured out your love. Now come, the one that you love also needs healing. So it's the scripture. Again, it's the scripture. Bible कहती है, वो जिसने अपना इकलौता बेटा तुम्हारे लिए दे दिया, क्या वो उसके संग तुम्हें बाकी सारी चीजें नहीं देगा? अगर यीशु को ही उसने अपने आप को ही हमारे अंदर उंडेल दिया है, क्या वो बाकी चीजें नहीं देगा? क्या उसका प्यार जब उसने उसके पास सबसे कीमती उसका प्यार उसने हमारे अंदर उंडेल दिया, तो क्या वो बाकी चीजें हमको नहीं देगा? सो आवर प्रेयर नीड्स टू चेंज, द वे वी अप्रोच गॉड नीड्स टू चेंज। हालेलुया, वी नीड टू फंक्शन अकॉर्डिंग टू द प्रिंसिपल्स दैट गवर्न द किंगडम। हालेलुया, सो शी सेज, लॉर्ड, the one that you love is sick. I pray, meri prarthna hum sabhi ke liye ye hai ki is 2022 saal mein hum hamare kad kaati mein uncha ho, hum hamare jo sthan jahan parmeshwar ne humko rakha hai, jis ilakon mein parmeshwar ne humko rakha hai, hamara aatmik darja uncha ho. Hallelujah. Heaven, let me say this. For the longest time, people in church have been saying, God bless us, bless us, bless us. And when our prayer is just bless us, you know, heavenly beings, they don't respect us. जब हमारी प्रार्थना केवल इतनी है कि प्रभु आशीष दे दे, प्रभु आशीष दे दे, प्रभु छुटकारा दे दे, महीना निकाल दे, तो you know, हम we are not growing in standard, we are not growing in stature, so angels don't respect us. They might be looking at us and laughing at us, saying, "Hey, देख वापस आशीष मांगने के लिए आ गए." But when we talk about sacrifices, जब हम सिद्धांतों पर चलते हैं, जब हम अर्पण लेकर आते हैं, जब हम बलिदान देना सीखते हैं, जब हम जानते हैं कि हम कौन है, हमारा दर्जा क्या है, हमें आत्मिक रीति से क्या बनाया गया है, और हम उस दर्जे में चलते हैं, you know, heaven respects us. Our word has some value. हमारे शब्दों का वजन है प्यार. Hallelujah. हमारे शब्दों का वजन है. और मेरी प्रार्थना हम सब के लिए ये है कि हम उस स्टैचर में, उस अधिकार में हम बढ़ने पाए. Hallelujah. May we grow in understanding who we are. May we grow in understanding. May we become. हम इतना बढ़ें कि एक जगह, एक ज्योग्राफी, एक भौगोलिक स्थान जो है हमारा डोमिनियन हो जाए. आमेन. जैसे आपके घर आपके डोमिनियन है, आपके इलाके आपके नाम से जाने जाए, कि दुष्ट आत्माओं को भी अगर आकर वहां पर कुछ करना है, भले किसी अविश्वासी के जीवन में करना है, आके आपसे परमिशन लेना पड़े. हालेलुया, इट इज पॉसिबल, पीपल ऑफ गॉड, इट इज पॉसिबल, इट इज अ प्रिंसिपल. व्हाई इज इट, क्यों ऐसा होता है कि परमेश्वर के पास जाके परमिशन लेना पड़ता है शैतान को, जॉब को टच करने से पहले? इट्स अ प्रिंसिपल. हालेलुया, मे वी ग्रो इन आवर डोमिनियन. हालेलुया, इन 2022 We need people who declare peace. We need people who declare calm. हमें ऐसे लोगों की जरूरत है, हम ऐसे अगुए बने, ऐसे लोग बने जो अपनी मंडली के ऊपर उसके शांति की घोषणा कर सके, क्योंकि दुश्मन बाहर है, वो गड़बड़ी फैला रहा है, उलझन फैला रहा है, डर फैला रहा है. हमें उस अधिकार में उठना है कि हम कह रहे नहीं, शांत. हालेलुया, दैट्स व्हाट वी बीन कॉल्ड टू डू. जहां दुश्मन अशांति ला रहा है, हम शांति के राजकुमार को लेकर चलने वाले लोग शांति की घोषणा कर सके, हम उस परमेश्वर को लेकर चलने वाले लोग जो उलझनों को सुलझा देता है, तो हम उलझनों के बीच जो है संयम, हम उलझनों के बीच शांतता को घोषित करने वाले बने. वी ग्रो इन डोमिनियन. हालेलुया, आमेन. सो फादर, कैन वी जस्ट प्रे टुगेदर? फादर, इन द नेम ऑफ योर सन जीसस, वी कम टू यू एंड वी थैंक यू लॉर्ड. हम धन्यवाद करते हैं आपका वचन,
जो हमारा दिया है, हमें मार्गों को जो प्रभु रोशनी देता है। आज तेरे वचन पर हमने ध्यान किया है प्रभु जी, हम प्रार्थना करते हैं कि हम इस वचन के आधार हम चल सके, तेरे वचन के सिद्धांतों पर चल सके, हमारे कद में, हम आत्मिक कद में हम बढ़ सके। मे वी ग्रो इनटू द पोजीशन, इनटू डोमिनियन दैट यू हैव केप्ट फॉर अस ओ गॉड। मे वी मल्टीप्लाई, मे वी फिल द अर्थ, मे वी हैव डोमिनियन, मे वी हैव अ वॉइस दैट कैनॉट बी इग्नोर्ड, नीदर इन हेवन नॉर इन द किंगडम ऑफ द वर्ल्ड, किंगडम ऑफ द डेविल। हमारी आवाज को नजरअंदाज नहीं किया जाएगा, कि एक राजा की आवाज है, ये एक बेटे की आवाज है। हम इस बात को जाने प्रभु जी, कि हम केवल प्रभु जी मांगने के लिए नहीं, मगर हम देने के लिए भी बने हैं परमेश्वर। हम आत्मिक रीति से देने के लिए भी बने हैं, हम शारीरिक रीति से भी देने के लिए बने हैं प्रभु जी। हम छुटकारा, चंगाई देने के लिए बने हुए हैं। हमारे हाथों में सामर्थ्य है, हमारे जबान में एक राजा होने के नाते, एक याजक होने के नाते आपने अधिकार दिया है। हम उस अधिकार में बढ़े, उन अधिकार के ऊंचाई में हम जाने, उसको जानकर हम उसमें चल सके परमेश्वर। हम धन्यवाद करते हैं प्रभु, आपके लोगों के लिए धन्यवाद मुझे, आपके वचन के अंदर वो चल पाए इस दिन के लिए हम धन्यवाद करते हैं। आपका सामर्थ अभिषेक तेरे लोगों के ऊपर इस 2022 में हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर, एक नई बेदारी, तेरा सामर्थ हमारे शहरों के ऊपर, हमारे गांवों के ऊपर, हमारे देश के ऊपर आने पाए परमेश्वर। प्रभु हम प्रार्थना करते हैं हमारे देश के लिए प्रभु जी एक और बार। Can we just lift up our voice and pray for our nation? And we pray, Father, that you would not, Lord God, you would remember our nation, O Lord. आप हमारे देश को याद करें प्रभु जी एक और बार परमेश्वर। इस देश के अंदर परमेश्वर तेरा राज्य स्थापित होने पाए परमेश्वर, एक बेदारी आने पाए परमेश्वर। ये देश तेरे राज्य से, तेरा परमेश्वर तेरे लहू से धो दिया जाए यीशु मसीह, और परमेश्वर इस देश में जागृति आने पाए। जागृति केवल आत्मिक नहीं परमेश्वर, एक राजनीतिक जागृति आने पाए परमेश्वर, एक फाइनेंशियल जागृति आने पाए परमेश्वर, जुडिशरी में जागृति आने पाए परमेश्वर, एजुकेशन में जागृति आने पाए परमेश्वर। प्रभु जी हर एक जो प्रभु जी इन्फ्लुएंस का जगह है वहां पर जागृति आने पाए, तेरे लोग खड़े होने पाए परमेश्वर, हर एक स्थान में तेरा राज्य स्थापित होने पाए परमेश्वर। हम धन्यवाद करते हैं प्रभु जी, हम प्रार्थना करते हैं तेरे लोगों का संरक्षण हो परमेश्वर, तेरे लोग सुरक्षा में जीवित हो रह सके, आजादी परमेश्वर, आराधना की बरकरार रहने पाए परमेश्वर। प्रभु हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर, आपने वादा किया परमेश्वर ये 2022 साल परमेश्वर आपके प्रॉफिट के द्वारा, आपके नबी के द्वारा आपने परमेश्वर प्रार्थना का आह्वान दिया है परमेश्वर, कि अगर तेरे लोग इस 2022 को प्रार्थना के लिए समर्पित करे तो तू परमेश्वर तेरे मन के अनुसार एक राजनीतिक अगुए को तू तैयार करेगा परमेश्वर, जो इस देश के राज्य को, कारभार को संभालेगा परमेश्वर। और 2023 और 2024 में हम एक बड़ी खटनी को देखने पाएंगे परमेश्वर। हम धन्यवाद करते हैं परमेश्वर, होने दे प्रभु जी, जहां तेरे लोग, जैसे तेरे लोग आवाज उठाए, दुआएं करे, प्रार्थना करे परमेश्वर, एक राजनीतिक परमेश्वर बेदारी आने पाए यीशु मसीह के नाम में, बदलाव होने पाए परमेश्वर। धन्यवाद करते हैं प्रभु जी, धन्यवाद करते हैं परमेश्वर। प्रभु जी हम प्रार्थना करते हैं एक महान बेदारी, एक महान खटनी के लिए हम तैयार हो सके, हमारे लोग तैयार हो सके, तेरी खलीसिया तैयार हो सके, ताकि उस खटनी को हम अंदर लेकर आ सके परमेश्वर। हम धन्यवाद करते हैं एक और बार प्रभु जी इस संगति के लिए, हम धन्यवाद करते हैं तेरे लोगों के लिए, हम धन्यवाद करते हैं इस समय के लिए, धन्यवाद करते हैं तेरी उपस्थिति के लिए, हम धन्यवाद करते हैं परमेश्वर। यीशु मसीह के नाम में हमने प्रार्थना की है, आमेन आमेन आमेन। प्रभु आप सभी को बहुत बहुत आशीष दे।